दोस्तों, आप में से कई लोग फ्रिज का उपयोग करते होंगे, लेकिन क्या आपने कभी एक बात गौर की है कि फ्रिज में फ्रीजर ऊपर ही क्यों होता है? आज के इस वीडियो में आप इसी बात को जानेंगे। जानने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। विज्ञान के अनुसार गर्म हवा ऊपर की ओर जाती है और ठंडी हवा नीचे की ओर आती है। इसी बात को ध्यान में रखकर फ्रिज को बनाया जाता है। फ्रिज को ऑन करने पर फ्रीजर के सामने की हवा ठंडी हो जाती है और वह नीचे आ जाती है। इसके बाद नीचे की गर्म हवा ऊपर जाती है और फ्रीजर से टकराकर ठंडी हो जाती है। ठंडी होकर वह वापस नीचे आ जाती है। फ्रिज में यह प्रक्रिया चलती रहती है, जिससे उसमें रखा सामान ठंडा रहता है। इस प्रक्रिया में तेजी लाने के लिए एक छोटा पंखा भी लगा होता है।